बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सो यार, जैसा कि आप सबको पता है कि ठंड जो है ना काफ़ी ज़्यादा आ चुकी है। जिसकी वजह से पापा ने कहा था कि मैंने पापा से कहा था कि पहले नंबर पर तो वो बॉक्स लगाएं जो आपको मेरे पीछे नज़र आ रहा है। सेकंड नंबर पर अब पापा ने कहा था कि मुझे याद करवाना, मैं तुम्हारे लिए ना बूढ़ा ले आऊँगा जो पैरट्स की केज में हम लोग डालेंगे। बूढ़ा जब आएगा तो उससे जो होगा ना उनको थोड़ी सी गर्माहट मिलेगी, गर्मी मिलेगी। जिसकी वजह से ना ये थोड़ी सी ठंड ठंड फील नहीं करेंगे। लेकिन अभी जो है ना पापा ने कहा था कि इनके पिंजरे के ऊपर ना कपड़ा डाल देना ताकि जो सुराख है बॉक्स का उसके थ्रू जो है ना एयर क्रॉस होती है। वो ना हुआ करे, मतलब इनको थोड़ी गर्मी मिले। मैं यहाँ पे आया हूँ, अभी यहाँ पे कोई कपड़ा ढूंढ के आपको बताते हैं कि कौन सा वहाँ पे पूरा आता है, क्योंकि आज जो है ना उनका काम करना, क्योंकि उन्हें बहुत ज्यादा जो है ना सर्दी लगती होगी। यार कपड़ा जो है ना मैं अंदर जाके भी देखता हूँ। ये आपको आवाज सुनाई दे रही है ना, ये इस यूपीएस से आ रही है। ये आप जरा सुने, बंद हो चुकी है। यार ये आवाज मुझे नहीं पता क्यों आती है, मतलब 2-3 दिनों से जो है ना आ रही है आवाज। बट फिलहाल जो है ना ये एक ही कपड़ा मिला है, ये आपको नीचे नजर आ रहा है। ये जो है ना मैं इस पिंजरे पे डाल के देखता हूँ, अगर तो सही चारों तरफ पूरा आ जाता है तो डन, नहीं तो फिर कोई बड़ा कपड़ा लाएंगे उसको चलाएंगे। अभी मैं इसको डाल लूँ कपड़े को पिंजरे के ऊपर, फिर आपसे मिलता हूँ। यार ये वाला जो कपड़ा था ना, ये वाला, ये मैंने मतलब डाल के चेक किया है तो वो इतना इतना आ रहा था, इतना इतना। ये सारी जगह खाली है, बट मेरा दिल है कि मैं कपड़ा जो लगाऊं ना, मतलब कि ये वाली सारी जगह भी कवर हो जाए, ऊपर भी जो है ना सारी कवर हो जाए, और यहाँ सामने भी कवर हो जाए, और ये जो साइड पे थोड़ी सी जगह ये भी कवर हो जाए। और जब सुबह सुबह हो ना मैं कपड़े को उठा दूं सारा, ताकि वो धूप सेकें। सेकेंडली नंबर पर जब रात होगी तो कपड़ा नीचे। खैर अभी जो है ना इसका कुछ करते हैं बंदोबस्त। मैं ज़रा ना अच्छी तरीके से ना कोई चीज़ ना लाता हूँ, अच्छे तरीके से कपड़े को फिक्स करते हैं। फिर देखते हैं आगे क्या करना है। यार फाइनली कपड़ा जो है ना लग चुका है, बट ये कपड़ा नहीं सही। मुझे जहां तक लग रहा है ना इसके अंदर से जो है ना थर्ड क्रॉस हो जाएगी इजीली, बहुत इजीली क्रॉस हो जाएगी। आप सबसे पहले देखें, ये देखें कपड़ा जो है ना फाइनली लग चुका है, बट ये वाली जगह खाली है यहाँ पे, देन ये पूरी जगह खाली है, एंड देन ये वाली खाली है। ऊपर से जो है ना सारे का सारा कवर हो चुका है, बट मैं अभी जो है ना न्यू कोई मतलब बड़ा कपड़ा ढूंढता हूँ और थोड़ा मोटा हो ताकि इनको ठंड ना लगे, और ये जो है ना थोड़ी बहुत सी जगह ये भी कवर हो जाएगा। भी मैं देख के आता हूँ। चले जी गाइस, ये जो है ना मुझे कपड़ा जो है ना मिल चुका है, ये फालतू है। ये मत समझिएगा कि अपने ऊपर लेने वाला कंबल ले आया, नहीं फालतू। तो जल्दी से जो है ना पहले मैं ऐसा करता हूँ कि इस चादर को उतार के इसको लगाता हूँ, अगर तो ये पूरा आ जाता है तो डन, फिर उसके ऊपर वो दे दूंगा ताकि पूरे से कवर हो जाए। फिर आगे से उठा लूँगा, जैसे रात होगी कपड़ा जो है ना वो आगे कर दूंगा, और ऊपर थोड़ी बहुत टिंटे रख दूंगा ताकि ये पता लगे जैसे थोड़ी सी वाह तोड़ के चला जाए। जल्दी से लगाते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। यार मुझे तो लग रहा है कि ये कपड़ा लगाने की ना कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यही जो है ना अच्छे से फिट हो चुका है। बस थोड़ी बहुत सी जो है ना ईंटों के कोई पत्थर शत्थर से ढूंढने हैं जो मैं इसके ऊपर रख सकूं ताकि ये उड़े ना। और अभी ये प्रॉपर सेट नहीं हुआ, अभी इसको ना प्रॉपर सेट करना है मैंने। ये देखे थोड़ी सी जाली छुट्टी है, वो तो बस मैंने आपको बना के दिखा दिया है। तो अभी खैर इसका भी जो है ना करते हैं, वहां से मैं ईंटें लाता हूँ, फिर जो है ना इसको प्रॉपर अब सेट करके फिर आपसे मिलता हूँ मैं। यार यहाँ पे जो है ना मैं पत्थर शत्थर ले आया हूँ। अभी जो है ना इनको जल्दी से ना प्रॉपर सेट करते हैं इसके ऊपर, फिर आपसे मिलते हैं। चलिए जी गाइस, फाइनली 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 20 या 30 मिनट या फिर मेरे ख्याल से 10 या 20 मिनट लगे हैं जस्ट ओनली मुझे ये सारा सेटअप करने में। और ये देखिए मैं सारा सामान वगैरह जो है ना लाया हूँ, कील वगैरह हथौड़ा वगैरह। तो सबसे पहले जो है ना इन्हें अंदर डालते हैं, और ये करना जो था ना ये बहुत ही ज़्यादा लाजमी था,
बहुत ही ज़्यादा जो है ना लाजमी था। और हाँ, सेकंड नंबर पे ना आज मैंने फंक्शन पर भी जाना है, जिसकी वजह से मैं लेट भी हो रहा हूँ। बट मैंने कहा था कि पहले नंबर पर ना इसको कवर करना है। खैर थोड़ा सा तो आपको खैर नज़र आ ही गया है, बट आप ज़रा वेट करें, मैं आपको दिखाता हूँ। कील खुली जा रहा है, मैं कील डाल के मिलता हूँ आपसे। चलें जी गाइस, मैंने जो है ना फाइनली कील शील जो है ना उठा लिए हैं। अब इस चारपे को थोड़ा सा ना इस साइड पे करते हैं। सो यार सबसे पहले नंबर पर ना जो ये मैंने लगाया है ना, ये देखने से पहले ना आप मेरी एक बात सुनो। सबसे पहले नंबर पर तो आपने हंसना नहीं है, क्योंकि मैं मतलब छोटा सा बच्चा हूँ। और सेकंड नंबर पर ना मेरे पापा जो है ना मतलब इस तरह के काम करते रहते हैं। लाइक अगर तो किसी का घर बनाना हो, मतलब मेरे पापा को भी आता है ये काम करना। सो मैं ये कह रहा था कि लाइक अगर खूते में चूज़ों के लिए बांस वगैरह लगाने हो तो वो भी मैं और पापा ही लगाते हैं। सो इसी वजह से मैंने पापा से ये सीखा है, ये वाली चीज़ें लगाना। सो सबसे पहले नंबर पर ना आप ये देखो, ये जो नीचे लमक रहा है ना, पहले ये इसको आप फिलहाल छोड़ें, इसको आप ना देखें। ये देखें। सो यार ये जो है ना, ये इसका भी मैं कुछ करता हूँ, बट अभी ना आप ये अंदर देखें। बट ना ये नीचे थोड़ी थोड़ी सी जगह जो है ना बच चुकी है। ये थोड़ा सा ना ऐसे होना चाहिए था, ऐसे। सो यार ये तार से मैंने इसको बांधा हुआ है। सो चलिए जी गाइस, जो मैंने आपसे जैसा कि कहा था कि वो जो थोड़ी सी जगह खाली थी वो सारी की सारी अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो कवर हो चुकी है। सो यार ये वाली जो तार आप देख रहे हैं ना, ये तो कंफर्म पक्का लगी रहेगी। बट ये देखें, ये आपको यहाँ पे एक कील नजर आ रहा था, ये वाला जो आपको कील नजर आ रहा है ना, यहाँ पे भी जो है ना मैंने ये देखे सेम टू सेम इस तरह लगाया किस तरह है। मैंने इस कपड़े के अंदर से कील को घुसा के ना तो इस तरह जो है ना लगा दिया है, इस तरह। तो अब जब सुबह आऊंगा ना, ये देखे यहाँ पर भी लगा हुआ है, तो जब सुबह आऊंगा ना मतलब कि जब दोपहर होगी, अभी तो खैर वो देखे बिल्कुल भी नहीं है, मतलब कि वहां से फील हो रहा, बस ये थोड़ी सी जगह है। सो इसका भी कुछ कर लेते हैं बंदोबस्त। सो फिलहाल जो है ना, फिर जब सुबह होगी ना, जब मतलब मैं दाना डालने आऊँगा, फिर ये वाली हुक खोल देंगे और ये वाली हुक खोल देंगे और इस कपड़े को जो है ना ऊपर उठा देंगे। फिलहाल जो है ना अब ये कपड़ा इसी तरह रहेगा, क्योंकि दाना पानी जो है ना मैंने इनका बदल दिया है। और अब A to Z जो है ना इनका पिंजरा कवर हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ ये थोड़ी सी जगह रह चुकी है, जो कि मुश्किल ही है। खैर मेरे से जितना हो सका मैंने किया, मेरे से जितना हो सका था मैंने किया। अब बाकी जो है ना पापा ही आके करेंगे। सो फिलहाल जो है ना आप ये दूर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देख लें। और अभी ना ऊपर खड़ा होकर भी मैं आपको दिखा देता, ये देख ऊपर से बिल्कुल वहां पे वो देखें, मैंने यहाँ पे पत्थर वगैरह रख दिए हैं। सो यार मेरे से जितना हो सका ना मैंने इसको किया कवर। बाकी जो है ना पापा अगर देखेंगे, और ये यहाँ पे ना एक बैग सा पड़ा हुआ था तो मैंने यही यहाँ पे लगा दिया। ये तार जो है ना बड़ी मजबूती से मैंने लगाई है, ये वाली तार ना मैंने बहुत मजबूती से लगाई है गाइस। सो खैर आप लोगों ने बताना है कि आपको ये मेरा डिसीजन कैसा लगा है। सो यार मैं अभी छोटा बच्चा हूँ, तो जितना मेरे से हो सका मैंने अपने पेरेंट्स को कवर किया है। आगे जब पापा आएंगे अरे जल्दी बोल, कल सुबह पलवे निकलना है। जब सुबह पापा आएंगे मतलब बूढ़ा डालने, तो तब जो है ना ये कल इस संडे है तो मे भी बूढ़ा भी आ जाए, तो जब पापा सुबह बूढ़ा डालने आएंगे ना तो इस मतलब कि वो शायद ये भी देख लेंगे, तो मैं पापा से तब कह दूंगा कि पापा जी ये वाली जो थोड़ी सी जगह रह गई है ना, ये वाली, और वहाँ पे वो जो बैग के उस तरफ मैं आपको वहाँ जाके दिखाता हूँ, ये वाली थोड़ी सी रह चुकी है। सो इसका जो है ना आप कोई ना कोई इंतज़ाम कर लें।
क्योंकि वो जो है ना जगह बहुत सी बुरी लग रही है। सो वो फिर जो है ना पापा सुबह आके देख लेंगे। फिलहाल जो है ना हमारे पेरेंट्स ऐसे रहे, कम से कम जो पहले चारों तरफ से पिंजरा ओपन रहता था, कभी यहाँ से वहाँ, कभी वहाँ से, कभी वहाँ से, जो चारों तरफ से ओपन रहता था, अब वो जो है ना बिल्कुल थोड़ी सी जगह से भी, अगर थोड़ी सी भी जगह से इतनी सी हवा चली जाएगी, सो उसका जो है ना कोई भी मसला नहीं होता। सो बाकी जो है ना आप लोगों ने मुझे बताना है। बाकी जब फिर पापा आएंगे, पापा देखेंगे मेरा व्लॉग, तो मैं कह दूंगा कि वहाँ पे जो है ना थोड़ी सी जगह बच चुकी है, उसका जो है ना आप कोई ना कोई कर दें, या अगर तो मैंने ये सही किया है तो ठीक है, नहीं तो फिर जो है ना आप जो है ना फिर दोबारा से इसका कुछ ना कोई इंतज़ाम करें। वैसे तो पापा ने कहना सही है, ऐसे ही करना है, लेकिन फिर भी मैं पापा से पूछूंगा कि अगर मैंने सही नहीं किया तो फिर जो है ना आप मुझे बता दें कि कैसे करना है। तो फिर अगर तो पापा ने कहा ठीक है, बस वो जो थोड़ी सी जगह रहती है उसको मैं कवर कर देता हूँ, तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर जो है ना दोबारा से करेंगे। और सुबह आती, और हाँ बल्कि जब सुबह मैं इसको ओपन करने आऊँगा ना, लाइक जब कपड़े उतारने आऊँगा, साथ व्लॉग भी बना लूँगा और आप भी चेक कर लेना कि मैं इसको कैसे ओपन करता हूँ। तो यार अब जल्दी जल्दी से ये हथौड़ी और ये किलो वाला डब्बा जो है ना उठाते हैं, और आप लोगों ने मुझे बताना है कि ये आपको कैसा लगा है। सो आज का व्लॉग जो था वो यहीं पे था, आज के व्लॉग को करेंगे यहीं पे खत्म। मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद। अगले व्लॉग तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाजत, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मैंने इसलिए यहाँ पे रखी है क्योंकि पापा जो है ना वो कह रहे थे कि सर्दियाँ काफ़ी आ चुकी हैं, तो इनका ना थोड़ा कोई ना कोई इंतज़ाम करो। सो फिर मैंने जो है ना आज कर दिया। सो यार मेरी 88 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। सो यार जल्दी जल्दी से मेरे सब्सक्राइबर करवाएं। अल्लाह हाफिज़।